रसल और दादाजी जंगल में भटक जाते हैं और तभी रसल बोलता है कि उसे जोर की सूसू आई है। दादाजी बोलते हैं कि झाड़ियों में जाकर कर लो। रसल झाड़ियों में जाता है तो उसे पता चलता है कि वहाँ एक बड़ी चिड़िया भी है। रसल उसको चॉकलेट दिखाकर बाहर बुलाता है और जब दादाजी उस बड़ी चिड़िया को देखते हैं तो वो हैरान हो जाते हैं और उसे भगाने लगते हैं, पर रसल उसे दादाजी के पीछे पीछे चॉकलेट दिखाकर ले जाता है। आगे जाने पर एक बोलने वाला कुत्ता मिलता है जिसे बोलता देख दादाजी और रसल दोनों चौंक जाते हैं। वो कुत्ता बताता है कि उसके मालिक ने उसके गले में एक पट्टा लगाया है जिससे वो बोल सकता है। तभी चिड़िया उस कुत्ते पर हमला कर देती है पर रसल उसे बचा लेता है। फिर दादाजी कुत्ता को भगाने के लिए अपनी डंडे के बॉल निकालकर दूर फेंक देते हैं और बड़ी चिड़िया को भगाने के लिए झाड़ियों में चॉकलेट फेंक देते हैं और दूसरी तरफ शिकारी जानवर चिड़िया के पैरों के निशान देख लेते हैं और उसको पकड़ने के लिए उस निशान के पीछे आते हैं। फिर आगे क्या हुआ जानने के लिए कमेंट करें, हम जान जाएंगे।